हेलो फ्रेंड्स, ये है मैकबुक एयर 1369 दोस्तों। ये डेड पड़ा था तो इसमें शॉर्टिंग थी कहाँ पे? ये देखिए फ्रेंड्स, ये 3 and 5 की LDO है। 3 and 5 की LDO यहाँ पे सप्लाई ड्रॉप हुई थी, कोई बन नहीं रही, बन नहीं थी। तो ये जो मैंने जंपर मारा है, ये देखिए 720 जंपर यहाँ से मारा है। ये लाइन हमारी शॉर्ट थी। इसका शॉट मैंने DC मशीन में लगा के 5 वोल्ट पे सेट करके, ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये कैप शॉर्ट, ये इसको मैंने निकाल दिया, शॉर्टिंग रिमूव हो गई। ओके, और ट्राई जल चुका था, मैंने जंपर मार दिया। देखिए फ्रेंड्स, ये DC मशीन है। वायर कनेक्ट कर दिया। ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए ऑफ कर दिया, ऑन कर दिया। देखिए फ्रेंड्स, ऑन हो रहा। थैंक यू।